हेलो गाइस। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके पास अगर सिम होते हैं आइडिया, वोडाफोन, एयरटेल, किसी भी कंपनी के, तो वहाँ पर जब आप किसी को कॉल मिलाते हैं तो कॉल मिलाते टाइम आपको माइक की प्रॉब्लम यानी कि साउंड की प्रॉब्लम आती है, या तो आपके जो साउंड है वो अटक अटक के आते हैं या और कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ टिप्स बताऊँगा, आप उनको फॉलो कीजिएगा तो आपकी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो एक करके गाइस आप जो है देखिएगा इन पॉइंटों को। तो सबसे पहले मैं यहाँ से बैक आता हूँ। सबसे पहले जाता हूँ अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद हमें नीचे जाना होगा और यहाँ पर ऐप्स में चले जाना है। ऐप्स में जैसे जाएंगे तो हमें जो है नीचे जाना होगा और यहाँ पर हमें डायलर मिलेगा, फ़ोन का ऑप्शन मिले कि डायलर मिले, इन दोनों में से एक ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पर हम फ़ोन का ऑप्शन हमारे मोबाइल में है तो उसको खोल लेते हैं। तो ये रहा, और यहाँ पर इसको फोर्स स्टॉप करना है और इसको एक दफ़े डिसेबल कर देना है और इनेबल कर देना है। उसके बाद परमिशंस में जाना है और परमिशंस में ये वाली माइक्रोफोन वाली परमिशंस एंड स्टोरेज वाली परमिशंस दोनों अलाउ रहनी चाहिए। उसके बाद बैक आइएगा और बैक आने के बाद जाइएगा अपने सेलुलर नेटवर्क में और यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नेम में जाइएगा और यहाँ पर इसको रीसेट कर दीजिएगा। उसके बाद बैक आइएगा और यहाँ पर अपने मोबाइल को एक दफ़ा बंद कर लीजिएगा और खोलिएगा। तो उसके बाद जो आपको ये प्रॉब्लम आती है उसके बाद आपको ये देखने को नहीं मिलेगी और आप जो अपने साउंड की प्रॉब्लम देखते हैं वो ख़त्म हो जाएगी आपके सिम के अंदर से। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस लाइक करना, लाइक करने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।